गया हो दोस्तों जिम के तलाश में একটা জিমও খোলা নাই ভাই আইজ দেখি পাইনি ভেরি স্যাড ডে गाइस देख सकते हो त्रिपुरा में अभी फ्लड सिचुएशन है फिर भी हम लोग निकल गए जिम के लिए आज कोई वीडियो बनाने का प्लान नहीं था आप अचानक निकल गए तो बन गया प्लान ऐसे ही ये देख सकते हो सामने जुएल पानी देख लो थोड़ा गाइस थोड़े मामा वो मार ওই কালীপতি দিয়ে জল উঠছে না না এই যে বান বাপনি দিয়ে যাইতে বান দেখালো কে রবনবু দিতে দাম জল হইলে सो गाइस देख सकते हो पूरा त्रिपुरा डूब गया है सीरियस कंडीशन हाफानिया चलो भाई मारना गाइस अभी चारों तरफ एकदम सीरियस माहौल है ये वाले रोड पे गए थे इधर भी कुछ नहीं जा पाए क्योंकि बांध जो है ना हमारा बांध का भी आधा टुकड़ा ऐसे कट के चला गया और अगरतला ही नहीं बस पूरा त्रिपुरा सफ़र कर रहा है साउथ त्रिपुरा स्पेशली बिलोनिया उदयपुर खराब हाल है हमारा ऊनकोटी डिस्ट्रिक्ट कैलाशोर खराब हाल है बहुत खराब हाल है लास्ट 30 ईयर्स में ऐसा रेन नहीं देखा तो आपको सब दिखे जल ডান দিকে যাও কর ভাই আমরা রাস্তা চিনি তো वाओ জলের লেভেল भाई चलो देखा उड़ा नदी ना गाइस ये देखो आईजीएम हॉस्पिटल और अभी हम लोग इस तरफ से जा रहे हैं इधर फ्लाईओवर है तो फ्लाईओवर होके जाएंगे तो जा रहे हैं ये देखो गाइस त्रिपुरा का फ्लाईओवर अगरतला कैसा लग रहा है बता देना कमेंट में ओए ओए गाइस ये मेरा नया रेनकोट है वैसे कैसा लग रहा है बता देना देखा कैसे जाएंगे यस अभी देख लो गाइस पेट्रोल पंप पे बहुत सीरियस बारिश हो रही है फिलहाल देख लो पीछे गाइस इमरजेंसी आना पड़ा घर क्योंकि बाबा घर में रोड में पूरा पानी घुस गया है अभी मैं जा रहा हूँ अपने घर चिकन ले लिया ये पैकेट है घर जाके अभी देखते हैं क्या करते हैं जिम मिस हो जाएगा नहीं जा पाए कुछ घर पे आ गए एक बार फिर रवाना होने वाले हैं इस बार अपने बाइक से जाएंगे अभी रिकॉर्ड नहीं कर रहे डायरेक्ट पहुँचते जिम जिम भी जा रहे हैं अंदर अमेजिंग जिम आवेश मेरा दोस्त मदद करता है तो जा रहे हैं स्टे ट्यून्ड एंड कीप वाचिंग फॉर प्लेटिंग आ गए जिम में थैंक्स टू आवेश बच गए वरना ट्रेनिंग मिस हो जाता आज ये मार रहे आप लोडिंग का पहला दिन है फर्स्ट टाइम मार मिस हो जाता पहले दिन ही ट्रेनिंग मिस हो जाता ये देखो ये फर्स्ट टाइम कर रहे हैं मर जाएंगे लगता है मर भाई लो वीडियो कॉल सबका वीडियो कॉल यप चल भाई लेक्सर फाइबर ভালো দেয় দিছে হ্যামস্ট্রিং আর কাউস সেরা कैसा लग रहा है कैसा लगा बढ़िया लग रहा है लेकिन आज 1 घंटे में वर्कआउट कंप्लीट करना है अभी देखो 8 बज गए 9 बजे के पहले ख़त्म करके घर भी जाना है बहुत रिक्स है क्योंकि हो जाएगा पानी भर रहा है। मैंने केला भी नहीं लिया, मेरे को केला भी लेना है।
দোকান খোলা থাকবে নাকি জানি শেষ পাইতে না The way she moves, body got me mystified. The things I wanna do, I can't even justify. Just wanna see you move, baby, look me in the eyes. God, they pretty too, you ain't got nothing to hide. Yeah, watch out for the pretty ones. They move fast like they living in the city once. Too much sass, but they draw you in with witty tongues. It won't last, she gon' eat you, she a twisted one. Yeah, the way she move that body round, got 'em pouring up, drown. Try to guzzle it down to the courage they found. Talking to her right now, she gon' shoot 'em all down. Just another in the crowd, yeah. And I don't really know why, but I always have to go try. A gypsy in some knee-highs, a gypsy telling me lies, yeah. She said she wanna be with me, fine. I think she might be real or might be playing me. I need someone honestly who really wants to be mine, yeah. Cause it's lonely in my free time. The way she moves, body got me mystified. Things I wanna do, I can't even justify. Just wanna see you move, baby, look me in the eyes. God, they pretty too, you ain't got nothing to hide. The way she moves, body got me mystified. Things I wanna do, I can't even justify. Just wanna see you move, baby, look me in the eyes. God, they pretty too, you ain't got nothing to hide. All alone, sitting on my phone, waiting, never know. In the zone, screen so bright they show everything I don't, what to do. I just wanted you, didn't have a clue. Look at me, tell me what you see, help me let you free. I could be everything you want, everything you need. Come and see all that we could be. If you run with me, take it fast, I'ma make it last. Just forget the past and we'll be lost within the sea, baby, you and me, ay. Yeah, the ladies turn me to a monster. Heartbreakers and I can't see my doctor. So गाइस ये देखो पहली बार कर रहे हैं ये इतना জীবনে করছি না ভাই প্রথমবার জীবনে রোলার কোস্টার রাইড লাগ रहा है পুরা এখন এমনি নি কেমনে আনতা দাঁড়া তুই এটা ধর আরো বিচ্ছিস না তুই ঘুমিয়ে রেজিস করি কেমনে আরো বিচ্ছিস সোজা আরো এটা এদিকে আইস ওরে বাবা রে এমনি নি পিচ্ছা আরো পিচ্ছা নামাজ কেমনে নামাজ নামাজটা এটা নামাজ আরে পানা এটা এটা নামাজ নামাজ এটা কি না ও মা মরে দেবো আমি ভাই আরো পিচ্ছা এটা ফিল হল না পিচ্ছা আরো ভাই এটা ফিল হল না এটা ধর অনন না আরো পিচ্ছা এদিকে থাকবো হ্যাঁ আমার খায় তো জান না এটা এবার ঠিক আছে না কুশনটা এদিকে থাকবে হোল্ড কর নামায় হোল্ড কর এই কি হয়েছে মজা গেছি আমার তো বেতার লাগে বুঝছি কিন্তু প্রথমবার যে এদিকে মজা গেছি আমি প্রথমবার नहीं करूँगा मैं ভাইটা জীবনও করতাম না আমি ভাই খুলতে পারতাছি না এটা উফ ভাই ভাই उफ देखो भाई एब्स भाई पोज दे एब्स क्विज देखो गाइस नेटिव बॉडी बिल्डर आ रहा है सामने मिस्टर त्रिपुरा जीतने ये वीडियो में बोल दिया है बाकी लोग मत कॉम्पीट करो सेकंड पोजीशन आएगा ऐसे टाइम वेस्ट मत करो 500 टका रजिस्ट्रेशन फीस भी भरोगे फ़ायदा भी नहीं होगा एडवांस बोल रहा हो ठीक है नहीं भाई बैक दे आए नेक नेक भाई पूरा नाम ये सोचने की बात देखो काफ मशीन ऐसा मशीन होता तो मेरा काफ कप का बड़ा हो जाता है मेरा छोटा काफ स्मॉल काफ हैं आनबो तो आनबो ओहन तो ना हिलिका गया नहीं हो जाए आराम टा भाईराम और
আমারটা তো ভাই আরো খারাপ ভিড়। गाइस हो गया हमारा वर्कआउट खत्म, जा रहे घर। तो गाइस मैं चाहता था तो वर्कआउट स्किप कर सकता था, लेकिन नहीं किया। देखो एक होता है नॉर्मल लोग जो वर्कआउट करने आते हैं, और एक है हम लोग वेलबींग के लिए एक्सरसाइज करते हैं, और हम लोग वो वर्कआउट है, और हम जो करते हैं वो ट्रेनिंग है। इस यही डिफरेंस है। ट्रेनिंग मिस हो जाए, 365 डे गेम। हम लोग बस स्टोरी नहीं लगाते, रियल में करते हैं। यस। केला लेने, स्वीट बनाना। गाइस वी आर डन विथ आवर मोस्ट लेट नाइट सेशन। 9-10 बज रहे हैं लगभग, और 1 घंटे के अंदर ख़त्म कर दिया हमने लेग वर्कआउट, जो कि एक बड़ी बात है। कल रोने वाला हूँ सुबह उठ के शायद। याद है भाई आवेश, एक तो और अलविदा हो जीवो, टाटा। ये घर जाके मार खाएगा शायद। अरे नहीं, ठीक है गाइस, मैं 6 बजे 5:30 बजे आया था। 9 बजे अभी 9-10। ठीक है भाई, अभी जाएंगे। ठीक है भाई, टाटा। सो हे दोस्तों, वर्कआउट खत्म करके जा रहे हैं घर, और पता नहीं ऑडियो आ रहा कि नहीं। गाइस फ्लाईओवर से जा रहे हैं घर, और देख सकते हो बैकग्राउंड में अभी ज़्यादा बात करने जाऊँगा तो एक्सीडेंट हो जाएगा। तो वी आर रिटर्निंग होम, और हो गया आज का वर्कआउट खत्म। और या इफ यू वांट टू गेट समथिंग यू हैव टू बी फकिंग ऑब्सेस्ड विद इट मैन। ऐसा नहीं है कि कुछ चीज़ में सक्सेस नहीं मिल रहा है। अगर सक्सेस नहीं मिल रहा है तो आप लोग देखो, आप उसे लेके पागल हो गए। नहीं, जो भी आपको पसंद आए पागलों की तरफ जाओ, मिलेगा नहीं। तो अभी जाते हैं घर, और हम लोग को यही खत्म करते हैं। हो जाना शायराना ऐसी बारिशों में, बिन बुलाए भी ख्याल गूंजे ऐसी ख्वाहिशों के, जिनको कोने में दबाए बैठे दुनिया से छुपाए बैठे, लम्हों को बकाया जो था लम्हे जो किराए के थे, गीली उंगलियों से बालों को। ये मेरा गली है, बाइक बन गया हमारा स्पीड बोट, और हम जा रहे हैं अभी घर। गाइस इधर रुकते हैं, सीरियस टॉक राइट नाउ। तो गाइस मैं पूरा टाउन वाउन घूम के आ रहा हूँ, और देख रहा हूँ हर तरफ बस हालत ख़राब है। आई नो ऐसे सिचुएशन में मैं ऐसे जिम करने गया, इट्स नॉट सेफ आई नो, पर पागलपन भी है, पर कोई बात नहीं। तो मुद्दा बात ये है कि पूरा स्टेट हमारा हिल गया है। लास्ट 30 ईयर्स में ऐसा नहीं हुआ है, और 2018 में ऐसा कोयलेश्वर में मैंने देखा था जब बहुत बड़ा फ्लड हो गया था। अभी कोयलेश्वर का भी हाल ख़राब है, स्पेशली साउथ त्रिपुरा का हाल अभी बहुत ख़राब है। तो आई नो आवर एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस, सीएम सब लोग बहुत ट्राई कर रहे हैं सब कुछ नॉर्मल होने का। तो जिन जिन के पास सेफ शेल्टर है जाओ, सेफ रहो, और क्या यही है बस। और जिम जा सकते हो तो जाओ, डोले देख लो। तो गाइस स्टे सेफ, स्टे होम, और कुछ नहीं बोलूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। टाटा टाटा एंड चीयर्स टू गेम्स।